एक इंसान को दूसरे इंसान से बात करते हुए आपने देखा होगा, लेकिन कभी आपने किसी इंसान को किसी पक्षियों से बात करते हुए देखा है? आपको लगेगा कि ये क्या मजाक कर रहे हो, लेकिन अफ्रीका के याओ जाति के इंसान हनी गाइड, जो एक पक्षियों की प्रजाति है, उस पक्षियों के साथ बात कर सकते हैं। वो लोग जंगल में शहद ढूंढने के लिए कुछ आवाज़ निकालकर इन पक्षियों को आदेश देते हैं और चिड़िया उन्हें मधुमक्खियों के छत्ते ढूंढ कर देती है। ये बात आपको पहले से पता थी? नहीं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हम फेसबुक और इंस्टा पर फॉलो जरूर करें। थैंक यू।